हेलो दोस्तों, मैं पूर्ण फ्रॉम द टेक क्लब एंड आज के इस वीडियो में मैं अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ HP GK 320 मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड का। So this keyboard is one of the most cheapest mechanical keyboard out there। मुझे ये कीबोर्ड जस्ट 1500 में ही मिल गया था। Although ये कीबोर्ड currently highly priced है, बट ये रेगुलरली सेल में आता है, so keep an eye on the product page। Now let's unbox this keyboard। इनसाइड आपको मिल जाता है एक ही कीबोर्ड, देन आपको इवन यहाँ पे एक की कैप रिमूवर भी दिया गया है, एंड देन एट लास्ट आपको यहाँ पे मिल जाता है सम पेपर वर्क्स। सो ये कीबोर्ड एक फुल साइज ब्लू स्विच्ड मैकेनिकल कीबोर्ड है। राइट साइड में आपको अबव एरो कीज HP का ब्रांडिंग दिया गया है, जो कि ज्यादा ऑन योर फेस टाइप नहीं है, इट्स अ सटल ब्रांडिंग। देन आपको राइट टॉप में LED इंडिकेटर्स दिए गए हैं। इस कीबोर्ड का केबल इज नॉट अ ब्रेडेड केबल, बट इट हैज अ गुड थिकनेस एंड एक काफी हैवी ड्यूटी वाला केबल फील होता है। सो दिस कीबोर्ड कम्स विद RGB लाइटिंग इफेक्ट्स। वन थिंग टू नोट हियर इज कि ईच रो हैज इट्स ओन यूनिक सिंगल कलर्ड लाइटिंग, बट आपको यहाँ पर काफी सारे लाइटिंग इफेक्ट्स देखने को मिल जाते हैं। ये कीबोर्ड आपको काफी सारे फंक्शन कीज का सपोर्ट भी देता है। हियर इज द लिस्ट ऑफ ऑल द फंक्शन की कमांड्स। Again, this keyboard is a full size 104 कीज वाला कीबोर्ड। Although ये स्विचेस कौन से ब्रांड के हैं ये कहीं मेंशन नहीं है। इवन इन Amazon रिव्यूज लोग डिफरेंट बैंड्स का नेम मेंशन कर रहे हैं, बट द फील एंड क्लिकिंग साउंड ऑफ दिस कीबोर्ड इज एक्सीलेंट। आपको यहाँ पर लाइटली कॉन्केव की कैप्स मिल जाते हैं, सो वाइल टाइपिंग ये आपको एक काफी अच्छा एक्सपीरियंस देते हैं। एंड हियर इज अ स्मॉल क्लिप ऑफ टाइपिंग साउंड ऑफ दिस कीबोर्ड। नाउ मैं आपको इस कीबोर्ड के प्रोज एंड कॉन्स बता देता हूँ। सो द फर्स्ट प्रोज विल बी इन जस्ट 1500 आपको यहाँ पे काफी फीचर पैक्ड ब्लू स्विच्ड कीबोर्ड मिल जाता है। आपको यहाँ पे काफी सारे LED इफेक्ट्स भी देखने को मिल जाते हैं। आपको यहाँ पे काफी अच्छा क्लिकिंग साउंड एक्सपीरियंस मिल जाता है। इस कीबोर्ड में कुछ कॉन्स भी हैं, बट कंसिडरिंग द प्राइस आई एम जस्ट चेरी पिकिंग हियर। आई एम नॉट अ फैन ऑफ RGB इन दिस पर्टिकुलर कीबोर्ड, मे बी ये मेरा पर्सनल प्रेफरेंस है। नेक्स्ट, मुझे इस कीबोर्ड का लॉन्ग की का स्टेबलाइजेशन थोड़ा सा ऑफ लगा। लॉन्ग कीज लाइक स्पेस बार, एंटर, शिफ्ट, प्लस की थोड़ा वॉबल करते हैं, सो इट्स नॉट अ नाइस एक्सपीरियंस। ऑल्सो जो ये कीज हैं ये काफी बेसिक ABS प्लास्टिक से मैन्युफैक्चर्ड हैं, सो लॉन्ग रन में कितना ड्यूरेबल रहेंगे इज येट टू बी सीन। सो या टू कंक्लूड दिस वीडियो, इफ यू आर इन अ टाइट बजट एंड आपको एक एंट्री लेवल मैकेनिकल कीबोर्ड एक्सपीरियंस करना है, तो दिस इज वन ऑफ द बेस्ट इफ नॉट द बेस्ट ऑप्शन आउट देयर। इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो हिट द लाइक बटन एंड और इस तरह के टेक एंड फन रेटिंग वीडियोस को देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल टेक क्लब को, एंड आई विल कैच यू गाइज इन माय नेक्स्ट वीडियो।